हाँ तो भाई कैसे सब। तो गाइज आज का सीन कुछ ऐसा है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ, टाइटल देख के तो आपको पता लग ही गया होगा कि जो आपकी बाइक के इंजन के अंदर नॉकिंग की साउंड आती है उसको हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं और साथ में वो आपके इंजन को किस तरह से हार्म करती है। मतलब हार्म तो कर ही रही है, इंजन से आ रही है वो, तो आपका इंजन तो हार्म हो ही रहा है। ये मैं कुछ ऐसे नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मेरी बाइक में भी नॉकिंग की साउंड आती थी। देन उसके बाद मैंने कुछ रिसर्च करी, वो सब कुछ मैंने अपनी बाइक के साथ अप्लाई करा, तो उसके बाद मेरी नॉकिंग साउंड मतलब आप रख लो 90% जो है वो खत्म हो चुकी है, ओनली 10% बची है। उसका कुछ कारण होता है 1000 to 1500 किलोमीटर रन करने पड़ती है बाइक, और वो क्या चीज करके आपको रन करनी है बाइक जिससे कि आपका जो है इंजन में नॉकिंग की साउंड जो है वो खत्म हो जाए बिल्कुल ही। मेनली जो आपको प्रॉब्लम आती है नॉकिंग की हाई कंप्रेशन इंजन बाइक्स में, जो हाई कंप्रेशन इंजन नहीं होते हैं उनमें वो बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि नॉकिंग की प्रॉब्लम आ जाए इंजन के अंदर। ऐसा करते हैं, वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिसेंट वीडियो के कमेंट्स रीड कर लेते हैं। तो भाई जो फर्स्ट नंबर पे कमेंट आया था वो है फ्लाइंग स्कल, और जो सेकंड नंबर पे कमेंट आया वो है, और जो सेकंड नंबर पे कमेंट आया वो है प्रीमियम स्कल, और जो थर्ड नंबर पे कमेंट आया वो है राकेश कुमार। भाई अभी चलते हैं, बाइक पे चलते चलते आपसे बात करता हूँ और सब कुछ आपको समझाऊंगा A to Z। हाँ तो भाई अभी बात करते हैं। तो भाई अभी मैं आपको बताता हूँ कुछ एक रीजंस हैं जिनकी वजह से जो है हमारी बाइक में नॉकिंग साउंड आती है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ये बता देता हूँ कि सबसे पहला रीजन है हमारा फ्यूल। हम अपनी बाइक में कौन सा फ्यूल यूज करते हैं। कुछ लोग बोलते हैं कि भाई लो एंड सीसी बाइक है तो उसमें आपको हाई ऑक्टेन फ्यूल यूज करने की, जैसे प्रीमियम फ्यूल जो होता है। मैं ज्यादा टेक्निकल टर्म्स में नहीं जाऊंगा, सिंपली आपको बताता हूँ। दो आपको इमेजेस दिखाऊंगा मैं। पहले तो आप फर्स्ट ये इमेज देखो जो भी आपकी स्क्रीन पे फ्लैश हो रही है। तो इसमें क्या है कि जो आपका कंबशन चैम्बर है, यहाँ पे एयर और फ्यूल का मिक्सचर होता है और उसको स्पार्क प्लग जो है वो स्पार्क करता है। तो आपको दिख रहा होगा कि वो टोटली स्पार्क की टिप से स्पार्क हो रहा है। एक फ्लेम आ रही है वो सिर्फ स्पार्क प्लग की टिप से आ रही है। एक और इमेज दिखाता हूँ, स्क्रीन पे फ्लैश हो रही होगी अभी। इसमें देखो कि एक से ज्यादा जगह पर फ्लेम जो है वो प्रोड्यूस हो रही है, आप देख सकते हो। और ये क्यों होती है? ये होती है जो पिस्टन होता है उसके ऊपर डस्ट बैठने की वजह से। जो आपके पिस्टन वगैरह होते हैं वो उन पे डस्ट बैठ जाती है, डस्ट पार्टिकल्स इकट्ठा हो जाते हैं। देन उसकी वजह से अगर एक से ज्यादा फ्लेम का कोलिजन होगा आपके पिस्टन के अंदर तो उसकी वजह से नॉकिंग साउंड प्रोड्यूस होगी इंजन के अंदर। इसको रिमूव करने के लिए, नॉकिंग साउंड को हटाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे बाइक लगाता हूँ फिर समझाता हूँ मैं आपको। मैं सिंपली बताता हूँ, नॉकिंग साउंड से आपके इंजन को बड़ा ज्यादा हार्म होता है क्योंकि उसमें जो होता है ना पिस्टन, जैसे कि मैंने आपको बताया कि उसके ऊपर डस्ट पार्टिकल्स हो जाते हैं। उन डस्ट पार्टिकल्स की वजह से आपके पिस्टन के अंदर एक से ज्यादा फ्लेम का कोलिजन होता है। देन उसके बाद वो जो है नॉकिंग साउंड आती है। जो आपका पिस्टन का जो पाथ होता है ना उसको डैमेज करता है, वो उससे टकराता है तो उसको डैमेज करता है। तो उसको मतलब एंटी नॉकिंग बनाने के लिए अपने इंजन को, इसमें भी एक टर्म है, अगर आप हाई ऑक्टेन फ्यूल यूज करोगे अपनी बाइक में, अपनी बाइक का ओनर मैनुअल भी देख सकते हो, उसमें लिखा होगा कि आपको कौन से ऑक्टेन का फ्यूल यूज करना है। RON लिखा होगा वहाँ पे, होगा 91 RON फ्यूल या फिर 95 RON फ्यूल। मतलब होता है रिसर्च ऑक्टेन नंबर, लेकिन हम उसको नॉर्मली बोलते हैं, प्रोनाउंस करते हैं ऑक्टेन नंबर। मेनली बात हो रही है यहाँ पे हाई कंप्रेशन इंजन की। अगर आप हाई कंप्रेशन इंजन आपकी बाइक का, जैसे कि KTM की बाइक्स ले लो आप, इनका सभी का हाई कंप्रेशन इंजन है। फिर 125 सीसी की बाइक है, फिर 390 है, इनमें आपको जो है हाई ऑक्टेन फ्यूल यूज करना है। सबसे ज्यादा चांसेस भी बिल्कुल हाई कंप्रेशन इंजन में ही होते हैं। अगर आप लो ऑक्टेन फ्यूल यूज करोगे तो आपकी बाइक में नॉकिंग के इश्यूज ज्यादा होते जाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि तो उसको बिल्कुल ही रिमूव करने के लिए, ताकि आपकी बाइक से नॉकिंग की साउंड ना आए, आपको हाई ऑक्टेन फ्यूल यूज करना है। लाइक आपकी बाइक का ओनर मैनुअल भी पढ़ सकते हो आप, उसमें लिखा होगा। मैं अपनी बाइक की बात करूँ RC 125 की, तो इसमें 91 और उससे हायर ऑक्टेन फ्यूल की जरूरत है। मेरी बाइक में भी नॉकिंग साउंड की प्रॉब्लम थी और मैं भी भाई परेशान था इस बात से, क्योंकि मैं कुछ 1-2 मंथ पहले से ना मैं नॉर्मल फ्यूल यूज कर रहा था इसमें, उसकी वजह से वो प्रॉब्लम आ गई। क्योंकि देख लो अभी मैंने टोटल 1-2 मंथ से ही मैंने नॉर्मल फ्यूल यूज किया है और वो नॉकिंग साउंड इशू जो है वो आना स्टार्ट हो गया था मेरी बाइक में। यानी कि बाइक के जो पिस्टन्स हैं उनमें डस्ट पार्टिकल बैठ गए ऊपर। तो रिमूव करने के लिए मैंने क्या किया कि नॉर्मल जो हाई ऑक्टेन फ्यूल होता है, अपना जो प्रीमियम फ्यूल मिलता है, एक तो होता है रेगुलर फ्यूल, एक होता है प्रीमियम फ्यूल, तो वो आपको यूज करने अपनी बाइक के अंदर। लाइक मैंने अपनी बाइक के अंदर प्रीमियम फ्यूल यूज करना स्टार्ट करा है। उसके बाद जो है मेरी बाइक में नॉकिंग साउंड जो है वो 90% तक कम हो चुकी है। क्योंकि आपको जो है प्रीमियम फ्यूल के साथ लाइक 1000 to 1500 किलोमीटर बाइक रन करनी होगी प्रीमियम फ्यूल के साथ, तभी आपका जो 110% जो है आपका जो नॉकिंग साउंड है वो बिल्कुल ही रिमूव हो जाएगी। क्योंकि जितना ज्यादा ऑक्टेन होगा फ्यूल के अंदर उसमें उतनी ज्यादा प्रॉपर्टीज एंटी नॉकिंग की बढ़ जाएंगी। सिंपल ये है कि नॉकिंग साउंड से बचने के लिए हाई ऑक्टेन फ्यूल यूज करो। और जिस भाई के घर के आसपास प्रीमियम फ्यूल
फ्यूल नहीं है तो वो अपना ऑक्टेन बूस्टर्स भी यूज कर सकते हैं। उसके बारे में बताऊंगा। कुछ भाइयों को ये मिथ है कि जो ऑक्टेन बूस्टर्स होते हैं वो अपनी बाइक की BHP इंक्रीज कर देते हैं अगर हम उसको फ्यूल में डालें, तो वैसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। उसके बारे में भी एक सेपरेट वीडियो में आपको बताऊंगा कि ऑक्टेन बूस्टर क्या काम करता है अपनी बाइक के लिए। लेकिन सिंपली इनके घर के आसपास फ्री में फ्यूल नहीं मिलता है तो वो एक ऑक्टेन बूस्टर ले सकते हैं, जिससे कि ऑक्टेन लेवल फ्यूल का वो बढ़ जाएगा। देन उसके बाद आपको जो है इंजन में नॉकिंग साउंड कम हो जाएगी। ये आपने तब नोटिस करी होगी जब भी आप अपनी बाइक को कहीं, जैसे अभी मेरी बाइक खड़ी है ना और मैं इसको फर्स्ट गियर पे डालूंगा, अभी बताता हूँ मैं, ठीक है। सिंपली अभी तो पता नहीं मेरे को आएगी कि नहीं। फर्स्ट गियर पे डाली, अब मैं इसको यहाँ से उठाऊंगा, ठीक है, बाइक को ऐसे उठाने पे अभी तो नहीं आई जैसे, ठीक है, लेकिन अभी तो नॉकिंग साउंड नहीं आई। लेकिन जब आपके इंजन के पिस्टन के ऊपर डस्ट होगी उस टाइम पे आपको नॉकिंग साउंड आएगी, जस्ट 3 से 4 सेकंड के लिए। और वो आपने नोटिस भी करी होगी। अब मेरी तो चली गई है बिल्कुल ही, ठीक है, बिल्कुल नॉकिंग साउंड खत्म हो चुकी है। तो भाई ये एक रीजन है आपकी नॉकिंग साउंड आने का, क्योंकि आप लो ऑक्टेन फ्यूल यूज करते हो अपनी हाई कंप्रेशन इंजन जो है अपनी बाइक्स के। जिन बाइक्स के हाई कंप्रेशन इंजन हैं उनमें आप लो ऑक्टेन फ्यूल यूज करते हो, इसके कारण आपको नॉकिंग इश्यूज देखने को मिलते हैं। सिंपल लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, ज्यादा टेक्निकल टर्म्स में नहीं जाऊंगा मैं, कि मैं आपको बता देता हूँ। RC 125 में आपको 91 ऑक्टेन और इससे ऊपर का फ्यूल यूज करना है। और अगर आपकी 390cc बाइक है उसमें आपको 95 और उससे ऊपर का पेट्रोल यूज करना है। ऐसे 91 ऑक्टेन इसमें बताया हुआ है, तो 91 आप ड्यूक 390 में यूज नहीं कर सकते। अगर आप उसको यूज करोगे तो आपको नॉकिंग साउंड आएगी। नॉकिंग साउंड ऐसा ही नहीं है कि यहाँ हाई कंप्रेशन इंजन में ही आएगी, मेनली तो उन्हीं में आती है, बट किसी भी बाइक में आ रही है अगर आपको नॉकिंग साउंड, आपको वो नॉकिंग साउंड हटानी है तो आपको हाई ऑक्टेन फ्यूल यूज करना होगा कुछ टाइम के लिए, लाइक 1000 to 1500 किलोमीटर तक। उसके बाद आपकी नॉकिंग साउंड बिल्कुल ही चली जाएगी। और ये मैं भी यूज कर चुका हूँ, तो मेरी बाइक में भी अब नॉकिंग साउंड का इशू खत्म हो चुका है, ठीक है। तभी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और आपको पता है आपका भाई ऐसी कोई वीडियो बनाता नहीं है, पहले खुद ट्राई करता है वो चीज़, देन उसके बाद आप सबको बताता है। और ऑक्टेन बूस्टर के नाम पे जो मिथ है ना वो भी मैं क्लियर कर दूंगा फ्यूचर में, आपको एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। तो दैट्स इट, यही था आज की वीडियो में। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, बहुत अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूँ आपको किसी एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।